एक जंगल की दिल छू जाने वाली कहानी। जंगल हमेशा चहकता रहता था, हर सुबह हर शाम। और सबसे खास होती थी वो सुबह जब एक सुंदर मोर अपनी नीली और हरी पंख फैलाकर नाचता था। उसके नाचने से जैसे पूरा जंगल जी उठता था। लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। उस दिन सूरज तो उगा, चिड़िया ने बोला, हवा ने झूल दिया, पर मोर नहीं आया। सब जानवर रुक गए। जंगल में एक अजीब सी सन्नाटा छाया हुआ था। मोर कहाँ है? उसके बिना तो सुबह अधूरी लगती है। तभी तालाब के पास एक अकेली पंख मिली, मोर की पंख। हलचल मच गई जंगल में। सब जानवर घबरा गए, कुछ डर गए तो कुछ उदास हो गए। शायद कोई उसे पकड़ के ले गया, किसी ने कहा। छोटे छोटे बच्चे तो रोने लगे। तभी एक बंदर खड़ा हुआ, आंखों में जज्बा था। हमें बैठना नहीं है, हमें ढूंढना है अपने दोस्त को। हाथी, लोमड़ी, तोता, एक छोटा खरगोश सब साथ आए। हम मिलके मोर को वापस लाएंगे। शुरू हुई खोज। तोता आसमान से जंगल को छानने लगा। लोमड़ी जमीन के निशान देख रही थी। बंदर पेड़ों के बीच उछल रहा था। हाथी रास्ता साफ कर रहा था और छोटा खरगोश हर छोटी आवाज पे ध्यान दे रहा था। रास्ते में कुछ दूसरे जानवर बोले, एक मोर के लिए इतनी मेहनत, वो तो सिर्फ नाचता था। पर हाथी ने मुस्कुराकर कहा, उसका नाच सिर्फ नाच नहीं था, वो हमारे चेहरे की मुस्कान था, समझे? अंत में एक शांत सी गुफा मिली, झील के पास। अंदर अंधेरा था, लेकिन आवाज थी। खरगोश ने धीरे से कहा, कोई है? सब चुपके से गए तो देखा वहां मोर था। वो चुपकर बैठा था, आंखों में आंसू लेकर। मैं थक गया हूँ। हर दिन सब मुझसे नाच की उम्मीद करते हैं, पर कभी कोई ये नहीं पूछता कि मैं कैसा हूँ। सबका दिल भर आया। बंदर ने धीरे से बोला, हमें माफ कर दो दोस्त, हमने तुम्हें एक शो समझा, एक इंसान नहीं। तोता मोर के पास बैठा। जो तुम हो वही काफी है। तुम्हारा नाच एक गिफ्ट है, मजबूरी नहीं। फिर जंगल में आई नई सुबह और नई सोच। अगली सुबह जंगल फिर जी उठा। मोर वापस आ गया, इस बार बिना दबाव के। उसने खुश होकर पंख फैलाया और पूरा जंगल उसके साथ झूम उठा। लेकिन अब सब उसे सिर्फ नाचने वाला नहीं कहते हैं, अब सब उसे एक दोस्त के रूप में देखते हैं। और जो हाथी, लोमड़ी, बंदर, तोता, खरगोश, ये सब उस दिन से बन गए जंगल के डिटेक्टिव। जो भी जंगल में खो जाते हैं उनको ढूंढने का काम करते हैं। मोरल ऑफ द स्टोरी, जो सबसे ज़्यादा मुस्कुराता है जरूरी नहीं वो सबसे ज़्यादा खुश हो। हर किसी की खूबी का सम्मान करो, उसे दबाव मत बनाओ। दोस्ती सिर्फ साथ चलने का नाम नहीं है। दोस्ती है सुनना, समझना और कभी-कभी सिर्फ साथ बैठना भी होता है।